अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम आपको दिखाएंगे कि बॉडी पेन्स कैसे दूर की जाती है। बॉडी एडजस्टमेंट्स जब मोहरों में खिंचाव आ जाए, डिस्क स्लिप कर जाए तो कैसे उसकी एडजस्टमेंट की जाती है। और ये इलाज जितना है ये कायरोप्रैक्टिक तरीक़ेकार से बग़ैर दवाइयों और बग़ैर किसी सर्जरी के किया जाता है। आइए इस बारे में थोड़ा सा वजाहत करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं, ह्यूमन नर्वस सिस्टम के 3 हिस्से हैं। ब्रेन जो पूरी बॉडी का हेड है, कंट्रोल करता है पूरी ब्लड सर्कुलेशन को और जिस्म की हर हरकत को खून के ज़रिए, और जो स्पाइनल कॉर्ड से इसके नर्वस सिस्टम के दूसरा हिस्सा स्पाइनल कॉर्ड है उसमें से डिस्ट्रीब्यूशन होती है पूरी बॉडी में, जहाँ से ब्लड जाता है। दिमाग कंट्रोल करता है, हार्ट पंप करता है और स्पाइनल कॉर्ड डिस्ट्रीब्यूट करती है। तीसरा हिस्सा जो ह्यूमन नर्वस सिस्टम का है वो स्पाइनल नर्व्स हैं, जिनके ज़रिए ब्लड डिस्ट्रीब्यूट होके बॉडी के मुख्तलिफ हिस्सों में जाता है। जैसा कि मैं इसमें थोड़ा सा बताना चाहता हूँ, वजाहत करना चाहता हूँ, इससे पहले कि हम प्रैक्टिकली आपको दिखाएं कि इनकी एडजस्टमेंट कैसे की जाती है, दर्दें क्यों आती है। मैं बताना चाहता हूँ कि जब स्पाइनल कॉर्ड से स्ट्रेस की वजह से, सबलक्सेशन की वजह से, इसके डिस्क के मूव कर जाने की वजह से, डिस्कों को प्रोट्रूजन की वजह से, हर्निएटेड डिस्क की वजह से इसमें खून की सप्लाई कम हो जाती है। जैसा कि अगर C1 C2 से कम हो जाए तो दिमाग के कुछ हिस्सों को ब्लड नहीं जाएगा, जैसे मीग्रेन के अमल में होता है। सर के वो हिस्से झुंझलाहट का शिकार हो जाएंगे जब उनको फ्रेश ब्लडेड ऑक्सीजन नहीं मिलेगी। इसी तरह C2 सेम डिस्क पे, C1 और C2 के दरमियान में एक ही डिस्क है, इससे चेहरे के मुख्तलिफ हिस्सों को ब्लड सप्लाई जाती है, आँखों, कानों, साइनस, और इस जगह से चेहरे के दूसरे हिस्सों को ब्लड सप्लाई होता है। इसी तरह C6 पे आ जाइए। C6 से गर्दन, कंधों और बाजुओं में, जैसा कि आप नर्व्स को देख रहे हैं, ब्लड सप्लाई जाती है। अगर इस जगह से ब्लड सप्लाई नहीं जाएगी C6 से, तो उस सूरत में बाजुओं में नमनेस आने लगेगी, हाथों की उंगलियों में नमनेस आने लगेगी क्योंकि खून पूरा नहीं जा रहा। इसी तरह कंधे भारी हो जाएंगे और यहाँ पे आपको स्ट्रेस महसूस होगी। गर्दन टर्न करना कम का हो जाएगी, जैसा कि आपने कॉलर लगे मुख्तलिफ लोगों को देखा होगा कि उनकी गर्दन को इवन सपोर्ट की ज़रूरत होती है। वो टर्न तो कर ही नहीं सकते गर्दन को, लेकिन उनको सपोर्ट की भी ज़रूरत होती है। नाजरीन, आइए अब प्रैक्टिकली हम आपको दिखाते हैं कि एडजस्टमेंट्स कैसे की जाती हैं। ये चेहरे पे दर्द है, चेहरे पे खिंचाव है और सर दर्द है आधा, साइनस की हड्डी टेढ़ी है, गर्दन, कंधों और बाजुओं में खिंचाव है। जो चेहरे पे और सर पे ब्लड सर्कुलेशन हो रही है वो C1 C2 से हो रही है। C2 से चेहरे पे, साइनस पे, डी पे, आँखों पे और कानों पे ब्लड सर्कुलेशन होती है। C1 जो है वो सर के कुछ हिस्सों को ब्लड सर्कुलेशन फ्राहम करता है। फ्रेश ब्लडेड ऑक्सीजन जाती है जिससे कि दिमाग जो है, न्यूरॉन्स काम करते हैं। आपके C1 C2 काम नहीं कर रहे, चेहरे पे ये गर्दन टर्न करने में खिंचाव है, आपको C6 की भी एडजस्टमेंट की ज़रूरी है, बाजू में खिंचाव है जिसकी वजह से ये C6 से ब्लड की जाने में कमी है। आपके चूँकि बाजुओं में ब्लड नहीं जा रहा इसलिए न्यूट्रिशन नहीं जा रही। जो कुछ आप खाते पीते हैं फाइनली खून में कन्वर्ट हो जाता है, और जब खून नहीं किसी जगह जा पाएगा तो उससे ब्लड सर्कुलेशन अफेक्ट होगी। अभी मैं आपके सर के C1 C2 का एडजस्टमेंट करूँगा और उससे गर्दन के कुछ हिस्सों, चेहरे, आँखों और कानों पे ब्लड सर्कुलेशन बहाल हो जाएगी। अब ज़रा बिल्कुल इसको ढीला रखें, बिल्कुल ढीला रखें, बिल्कुल इसको सख्त ना करें, बिल्कुल चेहरे को एकदम ढीला छोड़ दें, रिलैक्स करें, बिल्कुल रिलैक्स। लंबा सांस लीजिए, अब आप लेट जाइए ज़रा। अब आपके गर्दन के छठे मोरे C6 को एडजस्ट करेंगे और उसमें बिल्कुल अपने जिस्म को रिलैक्स रखिए, गर्दन ढीली रहे,
गर्दन ढीली रहे, और उसमें हमने एडजस्टमेंट बिल्कुल लूज कीजिए, गहरा सांस लीजिए। अब दूसरी तरफ बिल्कुल रिलैक्स कीजिए, स्टिफ ना कीजिए, गहरा सांस लीजिए, बाहर निकालिए। अब मैं आपको बाजू दोनों एडजस्ट करूँगा ताकि जो उसमें खिंचाव है, ब्लड सर्कुलेशन इधर से बहाल हो गई, गर्दन से जाने लगी। अभी बाजुओं की ब्लड सर्कुलेशन हम एडजस्टमेंट करेंगे जिससे कि कोहनी के नीचे जो आपके दर्द है वो ख़त्म हो जाएगा। हमने पहले C1 C2 की एडजस्टमेंट की, फिर C6 की एडजस्टमेंट की, जहाँ से गर्दन, कंधों और बाजुओं में जो स्ट्रेस थी वो दूर हो गई। अभी हम जो कोहनी के नीचे दर्द आ रहा है और जो बाजुओं में नमनेस आ रही है उसको दुरुस्त करेंगे। और उसके लिए हमें अब बिल्कुल बाजू को रिलैक्स छोड़िए, बिल्कुल बाजू को रिलैक्स छोड़िए। इसको मूव करके देखिए, दाएं बाएं मूव कीजिए। क्या रिलैक्सेशन का बेहतर महसूस हो रहा है? ओके, इसको कीजिए। अभी इसको इस जगह पे रखिए, इसको भी मूव कीजिए, ज़रा दाएं बाएं आगे पीछे मूव करें, ज़रा देखें बेहतर है। अब आप गर्दन के पीछे ज़रा हाथ रखिए, गर्दन के पीछे ज़रा हाथ रखिए। अब नाजरीन, हमने जो शोल्डर ब्लेड में स्ट्रेस आ गई थी उसको दूर किया, क्योंकि C6 से ब्लड सर्कुलेशन जा रही थी शोल्डर ब्लेड में भी। अब जब शोल्डर ब्लेड के नीचे पूरा ब्लड नहीं जाएगा तो उससे स्ट्रेस की वजह से वेन सिकुड़ जाती हैं। अभी हमने लास्ट एडजस्टमेंट में आपको दिखाया कि वो शोल्डर ब्लेड को कैसे स्ट्रेस से फ्री किया। नाजरीन, इजाज़त दीजिए, हमने गर्दन, कंधों और बाजुओं के एडजस्टमेंट के बाद अब हम आपसे इजाज़त चाहते हैं। अगले प्रोग्राम में हम थोरेसिक की एडजस्टमेंट, जो कमर का दरमियानी हिस्सा है, थोरेसिक के 12 मोहरे हैं, उनकी एडजस्टमेंट के साथ आपको दोबारा आएंगे आपके सामने और एडजस्टमेंट का तरीका आपको बताएंगे कि कैसे एडजस्टमेंट की जाती है कमर के दरमियान वाले हिस्सों की, जिससे कि पूरी बॉडी को ब्लड सर्कुलेशन बहाल हो जाती है। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़। डॉक्टर साहब ने जो मेरी बॉडी की एडजस्टमेंट की है उसके बाद मैं बिल्कुल रिलैक्स हूँ। अब मुझे किसी भी मेडिसिन की ज़रूरत नहीं।